रानू चिड़िया की सब्जियों की दुकान थी। वो सब्जियां बेचकर अपना घर चलाती थी। रानू चिड़िया की बेटी गुड़िया हमेशा अपनी मम्मा की मदद करती। गुड़िया बेटी जल्दी उठो, अभी हमने जाकर सब्जियां भी तोड़नी है, जल्दी उठ जाओ। गुड़िया जल्दी से उठ जाती है। आपने नाश्ता कर लिया मम्मा? मैं अपनी बेटी के बिना नाश्ता कैसे कर सकती हूँ? तुम जल्दी से मुँह हाथ धोआओ और मैं नाश्ता लगाती हूँ। गुड़िया मुँह हाथ धोने चली जाती है और मम्मा चिड़िया नाश्ता लगाने लगती है। मम्मा चिड़िया और गुड़िया मिलकर नाश्ता करती हैं। नाश्ता करने के बाद दोनों माँ बेटी अपनी अपनी टोकरी उठाती हैं और अपने खेत की तरफ निकल जाती हैं। मम्मा कितनी अच्छी लग रही है ना ताजा ताजा सब्जियाँ। वो दोनों मिलकर सब्जियाँ तोड़ तोड़ कर टोकरी में डालती हैं और अपनी दुकान की तरफ निकल जाती हैं। गुड़िया अपनी सब्जियों को दुकान में सजा लेती है। कालू जी उठ जाओ, सुबह हो गई है। उठ रहा हूँ। जाए कबूतर भाई की दुकान से थोड़ा दही ले आए। कालू कौवा बर्तन उठाता है और दही लेने चला जाता है। कबूतर 50 रुपए का दही दे दो। तुमने अभी तक अपनी सब्जियों की दुकान नहीं खोली? हाँ, बस नाश्ता करके जा ही रहा हूँ। रानू चिड़िया और उसकी बेटी ने तो सुबह सुबह ही दुकान खोल ली है। आज भी वो तुमसे ज्यादा सब्जियां बेचकर घर जाएगी। नाम मत लो उस चिड़िया का मेरे सामने। जब से वो इस जंगल में आई है उसने मुझे बर्बाद कर दिया है। ये कालू कहाँ रह गया है? कब से क्या हुआ है दही लेने? न जाने कब खोलेगा ये दुकान। सारी सब्जियां भी गल सड़ रही हैं। कुछ देर बाद कालू कौवा और गौरी कौवी भी अपनी दुकान खोल लेते हैं। कालू पहले कल वाली सब्जियां बेचेंगे, बाद में ताजा। ठीक है। जो पक्षी भी सब्जी लेने आता वो रानू चिड़िया की दुकान पर ही जाता। कालू और गौरी बैठे मक्खियां मार रहे थे। शाम हो जाती है। रानू चिड़िया की सारी सब्जियां बिक जाती हैं, मगर कालू कौवा ऐसे ही बैठा हुआ था। कालू जी, मुझे उस रानू चिड़िया पर बहुत गुस्सा आ रहा है। मेरा तो दिल चाह रहा है इसका मुंह तोड़ दूं। तुम रुको, आज इसे मैं पूछता हूँ। कालू कौवा गुस्से में रानू चिड़िया के पास जाता है। कितनी बार कहा है मैंने तुम्हें, चली जाओ यहाँ से। जब से तुम आई हो मेरा सारा काम बंद हो गया है। कालू भाई, आप अपना काम वक्त पर किया करें। मैं अपने नसीब का कमा रही हूँ और आप अपने नसीब का। अगर आप भी दिल लगाकर मेहनत करें और अच्छी ताज़ा सब्जियां लाएं तो सब पक्षी आपसे भी सब्जियां खरीदेंगे। बस करो बस, तुमसे मैंने लंबा चौड़ा भाषण नहीं मांगा। मैं तुमसे कह रहा हूँ कल तुम मुझे यहाँ नजर ना आओ। सुन लिया ना तुमने? और इस बात को अपने जहन में बिठा लो। ऐसे कहकर कालू कौवा वहाँ से चला जाता है। मम्मा, ये कौवा अंकल हमारे पीछे ही पड़ गया है, अब हम क्या करें? गुड़िया बेटी तुम डरो मत, मैं देख लूंगी इसे। फिर रानू चिड़िया और गुड़िया अपने घर चली जाती हैं। कालू और गौरी भी अपने घर चले जाते हैं। अगले दिन रानू चिड़िया अपने खेत में जाती है और छोटी छोटी जड़ी बूटियां निकालती है और अपनी सब्जियों को साफ करती है। मम्मा, कालू कौवे के खेत में सब्जियां कम है और जड़ी बूटियां ज्यादा है। इसी वजह से तो कालू और गौरी की सब्जियां जल्दी खराब हो जाती हैं। रानू चिड़िया बहुत मेहनत से अपनी सब्जियां तैयार करती थी। यूं ही दिन गुजरते गए। आए दिन कालू कौवा रानू चिड़िया को डराता रहता था। एक दिन कालू कौवा गौरी कौवी से कहता है, गौरी, हमें कुछ और करना होगा। रानू चिड़िया हमसे डरने वाली नहीं है। कालू जी, मेरे दिमाग में एक आइडिया है। क्यों ना हम रानू चिड़िया की सब्जियां ही बर्बाद कर दें। ना रहेगा बांस और ना बचेगी बांसुरी। क्या कहते हो? हाँ, ये ठीक रहेगा। हम ऐसा ही करेंगे। टोकरी में कुछ सब्जियां पड़ी हैं। जिन सब्जियों में कीड़े हैं उनको अलग कर लो और ये काम हम आज रात ही करेंगे। फिर गौरी कौवी खराब सब्जियां अलग कर लेती है। गौरी कौवी और कालू कौवा वो खराब सब्जियां लेकर रानू चिड़िया के खेत की तरफ जाते हैं। गौरी, हमें ये काम जल्दी करना होगा। अगर किसी ने देख लिया तो सारे पक्षी मिलकर हमें मार मार कर इस जंगल से ही निकाल देंगे। जल्दी ही करूंगी। कालू जी, डराओ तो मत मुझे। फिर कालू और गौरी खराब सब्जियां रानू चिड़िया के खेत में डाल देते हैं। काम हो गया, चलो कालू जी घर चलें। कालू कौवा और गौरी कौवी जल्दी जल्दी वहाँ से चले जाते हैं और जल्दी में अपनी टोकरी वहीं भूल जाते हैं। अगले दिन रानू चिड़िया अपनी बेटी के साथ अपने खेत में आती है। मम्मा, हमारी सब्जियों में कीड़े। ये कीड़े कैसे आ गए? ये टोकरी तो काले कौवों की है, तो ये उन्हीं का काम है। हमारी सारी मेहनत बर्बाद कर दी उन कौवों ने। रानू चिड़िया की आंखों में आंसू थे। मम्मा,
रोए मत, हमें कुछ ना कुछ करना होगा। हमें जंगल के सब पक्षियों को यहाँ बुलाना होगा। फिर रानो चिड़िया और गुड़िया जंगल के सब पक्षियों को अपने खेत में बुलाती हैं और उन्हें कालू कौवे के करतूत बताती हैं। ये तो जंगल के असूलों के खिलाफ है। गलत किया, बहुत गलत किया कौवों ने। उन्हें उनके बुरे काम की सजा मिलकर रहेगी। फिर सब पक्षी मिलकर कौवों के घर जाते हैं। पक्षियों, हमने कुछ नहीं किया। चोर चोरी करते हुए कोई ना कोई सबूत छोड़ ही देता है। वैसे ही तुम दोनों ने भी छोड़ा। ये टोकरी तुम्हारी ही है ना? ये टोकरी? हाँ। कालू, अब क्या करें? फिर सब पक्षी मिलकर कौवों को मारने लगते हैं और मार मार कर उनका बुरा हाल कर देते हैं। कालू और गोरी काएं काएं करते हुए जंगल छोड़कर भाग जाते हैं। रानो चिड़िया, तुम फिक्र ना करो, मैं तुम्हें एक ऐसी दवा दूंगा जिसको डालने से तुम्हारा खेत फिर से हरा भरा हो जाएगा। रानो चिड़िया वो दवा खेत में डालती है और उसकी सब्जियां और भी अच्छी हो जाती हैं और वह फिर से जंगल में सब्जियां बेचने लगती है। प्यारे दोस्तों,